खबर चल रहा सर और तुम्हारे कान लोग तुम निमन में हम आई हो हाँ तो भाई तुमने बोलो आप तो मेरे वही घंटबाल दुआ नहीं क्या बिक्री होने मैं वालों को नहीं दुआ खालता था तो जब दुआ खालने पाएंगे काम से जाना भी तो लाख में तो लाख साहब भी क्या भी आए नहीं कहो फिर बिकी वाटर चलो वाटर तो आप जाएंगे हाँ दुआ खाला तेल फाटक से चल वाटर अच्छा तो आप रोड पर चल जाओ हाँ बना कहीं नहीं जाता तो ना पड़े हवा जरूर नहीं है हाँ यार अरे वैसा कर कोई नहीं आगे बैठिए अगले तक छोड़ दो 2 सेकंड ना